करोना का कहर लगातार पंजाब दे विच वधदा जा रहा है, जिसनों लैके पंजाब सरकार वालों आम जनता को एहतियात वरतन की अपील भी की जा रही है। 45 तो 60 साल की उम्र तक के लोगों को करोना वैक्सीन भी लगाई जा रही है, जिसनों लैके अज पंजाबी गीतकारा वालों श्रीमन होस्पिटल दे विच करोना वैक्सीन लगाएगी। उत्थे पहुँच के उन्हां वालों कहा गया कि हर एक नूं करोना वैक्सीन लगानी चाहिए है। उन्हां वालों आम जनता नूं अपील की गई कि करोना वैक्सीन लगाने दे नाल किसी भी चीज़ का कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होगा। आओ जानते हैं गलबात दौरान गीतकारा वालों होर की कुछ कहा गया। जलंधर तो HNI TV के लिए तरुण की रिपोर्ट। सब तो पहले तो सारे प्यार भरी सत श्रीकाल जी। मैं यही कहूँगा भी करोना महामारी जी पिछले साल डेढ़ साल तो चल रही है और बड़िया मुश्किलों के आप निकल रहे हैं सारे जने, और पहला आप अरदास करते भी वैक्सीन आ जाए तो हूँ वैक्सीन आ गई है तो सानू सारे नू वैक्सीन लोनी चाहिए है। जिदा जिदा अपने अपने डॉक्टर ना कंसर्न करो, जिदा जिदा वो कहें जो भी वो एक एज डिफरेंस दसते हैं जो भी वो कह रहे, वैसे डॉक्टर ना भी तुम आप सोचना चाहिए भी सानू सारे नू लड़ना चाहिए, सानू सारे ना जो सानू फैसिलिटियां मिल रही वह सानू फायदा लेना चाहिए। मालिक ने कृपा की है, डॉक्टर ने बड़ी सूझ दे नाल इहनू वैक्सीन नू तैयार किया और वैक्सीन असी अज लगवाई है तो असी महाराज की कृपा दे नाल बहुत ठीक हाँ। ये तुहाडी इम्यूनिटी जिहड़ी तुहाडी बॉडी का बहुत स्ट्रोंग होंदी है और तुहानू एक फील गुड होंदा, तुसीं वैसे ही थोड़ा जिहा वैसे मास्क तो सैनिटाइज ये तो तुहानू रखना ही है, जो तुहानू अपने कोल सेफ्टी है तुहाडी ते, पर यह है भी तुसीं जो वैक्सीन तो बाद तुसीं हो थोड़ा जिहा सेफ हो जाते हो तो ये तुसीं सारे जणे लगवाओ। सर सरकार के वालों डोर टू डोर एक मुहिम चलाई गई है जिदे विच सानू वैक्सीनेशन दी जाऊगी, ये सरकार वालों जिहड़ा काम किया गया इस बारे की कहना चाहोगे? हाँ जी बहुत वधिया काम है जी, बहुत वधिया होना चाहिए है। तां वो इदू पहलां तुहाडी डोर टू डोर आउण तुसीं आप ही जाके लवायो तो आपां नूं हर फैसिलिटियां मिल दियां, बट आपां नूं कई वार उन्हां नूं ग्रैब करन दा आपां उन्हां नूं ग्रैब नहीं करते तो अपने को सारियां हुण अपॉर्चुनिटीज़ हैगियां। ਤੁਸੀਂ ਜੇ ਡੋਰ ਟੂ ਡੋਰ ਲਾਉਣੀ ਆ ਜਾਂ ਤੁਸੀਂ ਜਾਣਾ ਡਾਕਟਰ ਕੋਲ ਜਾਓ, ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਡਾਕਟਰ ਨਾਲ ਕੰਸਰਨ ਕਰੋ ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਵੈਕਸੀਨ ਲਵਾਓ ਅਤੇ ਇਟਸ ਗੁੱਡ ਫੋਰ ਯੂਰ ਹੈਲਥ, ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਲਈ ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਹੈ। ਔਰ ਆਪਾਂ ਇਹ ਫਟਾਫਟ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਜਣੇ ਅਰਦਾਸ ਕਰੋ ਵੀ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਕਰੋਨਾ ਮਹਾਂਮਾਰੀ ਆ ਇਹ ਤੋਂ ਆਪਾਂ ਜਲਦੀ ਤੋਂ ਜਲਦੀ ਛੁਟਕਾਰਾ ਪਾ ਸਕੀਏ, ਆਪਾਂ ਬੈਕ ਟੂ ਨੋਰਮਲ ਆਪਣੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਕੰਮਾਂ ਕਾਰਾਂ 'ਤੇ ਵੀ ਬਹੁਤ ਫਰਕ ਪੈਂਦਾ ਅਤੇ ਸਾਰੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੀ ਕੰਮਾਂ ਕਾਰਾਂ ਦੀ ਹੈ। ਜੇ ਕੰਮ ਕਾਰ ਠੀਕ ਹੋਊਗਾ ਤਾਂ ਘਰ ਵੀ ਠੀਕ ਹੈ, ਬਾਹਰ ਵੀ ਠੀਕ ਹੈ, ਹਰ ਚੀਜ਼ ਠੀਕ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਰਲ ਮਿਲ ਕੇ ਹੰਬੜਾ ਮਾਰੀਏ ਔਰ ਜੋ ਜੋ ਅਸੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਆਪਣੇ ਡਾਕਟਰ ਨਾਲ ਕੰਸਰਨ ਕਰੋ ਔਰ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਲਵਾਓ ਵੈਕਸੀਨ ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਬੈਕ ਟੂ ਨੋਰਮਲ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਸਾਰੇ ਆਪਣੇ ਕੰਮਾਂ ਕਾਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀਤੀ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਮੈਂ ਰੋਜ਼ ਖਾਨ, ਅੱਜ ਸ਼੍ਰੀਮਾਨ ਹੋਸਪਿਟਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਮੈਡੀਸਨ ਜਿਹੜੀ ਕਰੋਨਾ ਵਾਇਰਸ 'ਤੇ ਬਣੀ ਹੈ ਉਹ ਲਗਵਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਆਇਆ ਸੀ। ਪਹਿਲਾਂ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਸੋਚਦੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਇਲਾਜ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਹੁਣ ਇਲਾਜ ਹੈ ਅਤੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਮੈਡੀਸਨ ਜ਼ਰੂਰ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਇੰਜੈਕਸ਼ਨ ਜਿਹੜਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈਗਾ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਜਣੇ ਲਗਵਾਓ ਅਤੇ ਇਹ ਇੰਜੈਕਸ਼ਨ ਲਗਵਾ ਕੇ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਆਈ। ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਗੁਰਵਿੰਦਰ ਕੈਲੀ ਜੀ, ਕੰਟ ਕਲੇਰ ਭਾਜੀ, ਸਾਰੇ ਜਣੇ ਅਸੀਂ ਇਕੱਠਿਆਂ ਨੇ ਲਵਾਈ ਹੈ ਮੈਡੀਸਨ, ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨਹੀਂ ਆਈ। ਜਿਹੜਾ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਦਿਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਰ ਹੈ ਉਹ ਡਰ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਬਾਹਰ ਕੱਢੋ, ਕੋਈ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਜਣੇ ਇੰਜੈਕਸ਼ਨ ਲਗਵਾਓ ਅਤੇ ਤੰਦਰੁਸਤੀ ਨੂੰ ਸੁਨੇਹਾ ਦਿਓ। ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਹਰ ਵਕਤ ਡਰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਵੀ ਕਰੋਨਾ ਇੱਥੇ ਗਏ ਸੀਗੇ ਇੱਥੇ ਗਏ ਸੀ, ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨਾ ਆ ਜਾਵੇ, ਸੋ ਸਾਡੀ ਐਨਰਜੀ ਨੂੰ ਬੂਸਟ ਕਰਦੀ ਹੈ ਇਹ ਮੈਡੀਸਨ, ਸਾਨੂੰ ਹੋਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਨਾਲ ਲੜਨ ਦੀ ਤਾਕਤ ਦਿੰਦੀ ਹੈ ਇਹ ਮੈਡੀਸਨ। ਸੋ ਜ਼ਰੂਰ, ਕੋਈ ਡਰਨ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ, ਸਾਰੇ ਜਾਣੇ ਇੰਜੈਕਸ਼ਨ ਲਗਵਾਓ। ਮੇਰਾ ਇਹੀ ਸੁਨੇਹਾ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ। ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਜਿਹੜਾ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਡੋਰ ਟੂ ਡੋਰ ਦਾ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ ਕਿ ਆਪ ਜਾ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਹੋਸਪਿਟਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਤੇ ਮੈਡੀਸਨ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਡਾਕਟਰ ਰਾਹੀਂ ਤੁਹਾਡਾ ਕੋਈ ਭਲਾ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਇਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਤਰਜੀਹ ਦਿਓ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹ ਕੰਮ ਕਰੋ। ਪਹਿਲਾਂ ਕਦੇ ਅਸੀਂ ਸੋਚਦੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਕੋਈ ਦਵਾਈ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਰੀਏ, ਹੈ ਨਾ, ਅੱਜ ਹੈਗੀ ਹੈ ਅਤੇ ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਨਾ ਕਰੋ, ਸਾਰੇ ਜਣੇ ਨਾ ਕਰੋ। ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਹੁਤ ਮਾੜੀ ਮੋਟੀ ਕੋਈ ਫੀਵਰ ਵਗੈਰਾ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਥੋੜ੍ਹਾ ਇੱਕ ਅੱਧਾ ਦਿਨ, ਅਦਰਵਾਈਜ਼ ਕੋਈ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਡਰਨ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ। ਸੋ ਮੇਰਾ ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸੁਜੈਸ਼ਨ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਜਣੇ ਮੈਡੀਸਨ ਜ਼ਰੂਰ ਲਵਾਓ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ ਕਿ ਕੋਵਿਡ ਦਾ ਦੌਰ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਔਰ ਕਰੋਨਾ ਵਾਇਰਸ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਪੂਰੇ ਵਰਲਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫੈਲ ਚੁੱਕਾ ਅਤੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਕਿ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਸਾਵਧਾਨੀਆਂ ਵਰਤੀਏ, ਹਮੇਸ਼ਾ ਮਾਸਕ ਪਹਿਨ ਕੇ ਰੱਖੀਏ, ਡਿਸਟੈਂਸ ਬਣਾ ਕੇ ਰੱਖੀਏ, ਇਹ ਤਾਂ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ, ਵਾਰ ਵਾਰ ਆਪਣੇ ਹੱਥਾਂ ਨੂੰ ਧੋਈਏ
तो वैक्सीन लगवानी भी बहुत जरूरी है। अज असी जलंधर हॉस्पिटल के आया, मैं वैक्सीन लगवाई अपने, तो मैं अपील करदा सारा कि जिन्होंने अजे तक वैक्सीन नहीं लगवाई वो सारे वैक्सीन जरूर लगवा, क्योंकि ये कुछ भी नहीं होंगे। असी डॉक्टर साहब ना बैठ के गलबात की, उन्होंने दसिया कि हल्का जहा जो बुखार ये होंगे जरूर, तो वह होना भी चाहिए, अच्छी गल है। देखो जी, डरन की कोई लोड़ नहीं, असी भी वैक्सीन लवाई है, साढ़े बहुत सारे दोस्त मित्रों ने पहला भी जिन्होंने वैक्सीन लवाई है सानू दस्या कि किसी भी तरह की सानू कोई इदा की कोई प्रॉब्लम नहीं हुई, सगों कोई सानू एनर्जी बद महसूस हुई है कि सानू लगा कि अगे नालों असी ज़्यादा तंदुरुस्त हाँ। सो सावधानी तो बरतनी पैनी है, भावें तुसीं वैक्सीन लगवाई है चाहे नहीं लगवाई, लगवाई भी है तो भी, क्योंकि मास्क पहनना जरूरी है, डिस्टेंस बनाना जरूरी है, एक ही जिहड़ी साडा इम्यूनिटी सिस्टम है वह थोड़ा स्ट्रोंग हो जाता, उस तो बाद जिहड़ा दूसरा इंजैक्शन लगना 28 दिन बाद या 30 दिन बाद उहदे नाल सानू होर मतलब ताकत मिलती है शरीर नूं, बॉडी नूं, कि जिहड़ा कोरोना वायरस है उहदा साडी जिहड़ी बॉडी आ उह सामना करदी है स्ट्रोंगली, ठीक है। तो इहदे विच अगे बचाव फिर भी करना जरूरी है, यह नहीं कि वैक्सीन साढ़े लग गई है तो असं हम जो मर्जी लोगों के बिच जाते रहिए, मास्क ना पहनीए, परहेज ना रखिए, डिस्टेंस ना बना के रखिए, वो रखना जरूरी है। वैक्सीन लगाओ जरूर, सारे हाथ जोड़ के अपील। नमस्ते, सलाम, आदाब, सत श्री अकाल। मैं आप सब का नमाना राजीव दुग्गल। दोस्तों, जिदा कि भारत सरकार ने एक करोना के नाल लड़न के लिए एक दवाई तैयार किया, और जो दवाई है दवाई लोगों के पहुँचनी, लोगों कि पहुँचनी, डॉक्टर्स को आनी, डॉक्टर्स ने लोगों को लगानी। जे किसी के मन के कोई वहम किसी तरह की चीज़ है कि यह वैक्सीन की है, वैक्सीन एक ऐदा की मेडिसन है जो कि तुहानू करोना दे नाल लड़न दे लई बूस्ट करती है। अज तुसी देखिया जलंधर श्रीमान हॉस्पिटल के अपने पंजाब के हिंदुस्तान के कलाकार कुलविंदर कैली जी, कंठ कलेर जी जो कि 2 महीने पहले ही कनेडा तो वापस आए ने, फिरोज खान जी आए ने, इन्होंने अज श्रीमान हॉस्पिटल के बड़े ही वधिया तरीके दे नाल ट्रीट किया गया, और जो एक इंजैक्शन लगाया गया, इंजैक्शन तो बाद एक सर्टिफिकेट दिता जाता है जो कि भारत सरकार के वलों प्रमाणित हुंदा है हॉस्पिटल्स नूं कि कल नूं तुहाडी कोई पॉलिसी हुंदी है, तुसी किते बाहर जांदे जे ते जे तुसी वैक्सीन नहीं लगवाई, जे कहिंदे वैक्सीन लगवाई आ या तुसी करोना दा टेस्ट नहीं कराया, जे वैक्सीन लगाई आ ते इह वी चीज़ उत्थे एक जांची जाती है कि जे तुसी वैक्सीन लगवाई है जे करोने का टेस्ट नहीं कराया तो फिर भी तुहानू भारत तो बाहर जोगी मेरा ख्याल है कि जान देंदे ने, जिन्नी कि मैनू नॉलेज है। तो तुसी आओ हॉस्पिटलों के डिस्पेंसरियों के सिविल हॉस्पिटल के साडे मानयोग डिप्टी कमिश्नर साहब, मानयोग पंजाब के CM कैप्टन अमरिंदर सिंह जी और प्रधानमंत्री साहब रोज़ रोज़ यही बेनती करते हैं कि वैक्सीन लगवाओ, वैक्सीन लगवाओ, और हर जो कि 45 साल तो उपर वाला नौजवान बीबी भैन भाई है उन्होंने वैक्सीन जो कि लगवाना चाहिए तो लगवाओ। धन्यवाद, साहित शुक्रिया HNI TV, प्रथम न्यूज़ और सारे ही जो मेरे वड्डे वीर वॉइस ऑफ पंजाब तो आए ने उन्हों का शुक्रिया, जो लोगों तक आवाज़ पहुँचाते ने, जो अज इत्थे सिंगर पंजाब दे नहीं हिंदुस्तान दे नहीं वर्ल्ड दे फेमस सिंगर जिन्होंने अज जलंधर के श्रीमान हॉस्पिटल जा के वैक्सीन लगवाई है, उन्हों का भी तह दिल तो धन्यवाद करदा। मैं उन्होंने सारे का अजीज़ हाँ, छोटा वीर हाँ, धन्यवाद जी।